Hello students, we have given two chapters for cycling test second to be held in the first week of January. In history, the chapter is Rise of Nationalism in India, and in political science, I have given you the chapter Political Parties. So you have to prepare these two chapters for the upcoming second cycle test. I have already given you in the WhatsApp group the notes and important assignments in the form of very short type and long answer type questions. The answers are given in the notes itself, and you can take the help of your textbook in order to solve those assignments. Some of the questions have already been answered in the notes itself. So in case of any doubt, you can make me a call in my personal number and clear your doubts. So today we are going to start the chapter Rise of Nationalism in India. In the first chapter, you have studied about the rise of nationalism in Europe. There were two objectives of the rise of nationalism in Europe. The first one was the end of monarchy and formation of nation states. And the second one was to consolidate the countries. Instead of the small countries, small nation, small states, it was decided to make or form the big nation states after the unification process. In this way, France, Germany, Italy, Britain, all become the powerful nation states in Europe. But here, in case of India, there was only one objective, and it was complete independence of India. Independence from the colonial rule, independence from the British rule, that was prevailed in India since 1605. 1605 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी व्यापार करने के लिए, और लुकिंग इन टू or taking the advantage of the weak political conditions in India, these traders, the British traders, they become the rulers in India. They ruled over India for a long time, and we struggled a lot. So here in this chapter, we are going to learn that what was the role of Mahatma Gandhi and Congress in getting the country independent. The whole chapter revolves around the role of Mahatma Gandhi, who gave the concept of Swaraj. So first of all, we should know the meaning of Satyagraha. Mahatma Gandhi was a different kind of leader. He was against using of violence in order to fight against injustice. Mahatma Gandhi ka kehna tha ki anyay ke khilaf ladne ke liye हमें हिंसात्मक होने की जरूरत नहीं है, हिंसा का रास्ता नहीं अपनाना है, हम अहिंसा के रास्ते पर चलकर भी अपनी मांगों की पूर्ति कर सकते हैं, हम अन्याय के खिलाफ लड़ सकते हैं, हम देश को स्वतंत्र कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू सत्याग्रह, अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी के डेफिनेशन, इट इज अ नॉन वायलेंट पाथ और प्रोसीजर टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट इनजस्टिस। अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए अहिंसा रूपी हथियार को अपनाने की आवश्यकता है। देयर इज नो यूज ऑफ वायलेंस टू फाइट अगेंस्ट द ऑपरेशन। सो इन दिस वे इन इंडिया, फर्स्ट ऑफ ऑल द सत्याग्रह वाज प्रैक्टिस्ड इन साउथ अफ्रीका अगेंस्ट रेसिस्ट डिस्क्रिमिनेशन। व्हेन महात्मा गांधी वेंट टू साउथ अफ्रीका फॉर his client case, but ultimately
He fought against the racial discrimination that was prevailing in South Africa. When he returned to India in 1915, he ran several satyagraha movements in India, and all these satyagraha movements were very successful. The first satyagraha movement in India was Champaran Satyagraha in Bihar that took place in 1915 against indigo plantation. Farmers in Bihar were very poor. They did not want to grow indigo because they were not getting any kind of advantage from indigo plantation. Instead of, they wanted to grow crops of their choice. They wanted to grow food grains. लेकिन अंग्रेजों के अनुसार उन्हें बाध्य किया जा रहा था इंडिगो बीज की खेती के लिए, इंडिगो प्लांटेशन. एंड इंडिगो प्लांटेशन वाज मेकिंग द लैंड अनफर्टाइल एज वेल. सो दैट्स व्हाई अंडर द लीडरशिप ऑफ महात्मा गांधी द फार्मर्स इन बिहार चंपारण रीजन दे फॉट अगेंस्ट दे प्रोटेस्टेड द इंडिगो प्लांटेशन. अल्टीमेटली द ब्रिटिश government had to change the policy, and in this way the Champaran farmers were made free to grow crop of their choice. So that was the first successful satyagraha movement under the leadership of Mahatma Gandhi. The second satyagraha movement was Kheda Satyagraha in Gujarat that took place in 1916. That was no tax campaign due to crop failure. In 1916, due to bad climate, there was very poor production. The farmers were not in position to pay the revenue, to pay the agriculture tax. So that's why Mahatma Gandhi made a kind of request to the British government not to collect the tax in that particular year. That tax has to be postponed till the next year because of the crop failure. फसल का नुकसान हुआ था, फसल अच्छी नहीं हुई थी केरल गुजरात में. महात्मा गांधी का कहना था कि टैक्स ये देंगे, इस वर्ष नहीं देंगे, नेक्स्ट ईयर देंगे, उसे पोस्टपोन किया जाए. अल्टीमेटली ब्रिटिश गवर्नमेंट एक्सेप्टेड हिज डिमांड. दैट वाज द सेकंड सक्सेसफुल सत्याग्रह मूवमेंट. द थर्ड वन वॉज इन 1917 मिल वर्कर्स स्ट्राइक अहमदाबाद. अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योग में काम करने वाले जो मजदूर थे उनके समर्थन में उन्होंने आमरण अनशन किया, और इस आमरण अनशन में उन्होंने स्ट्राइक का कंसेंट दिया. उन्होंने मिल वर्कर से कहा कि आप स्ट्राइक में चले जाओ, हड़ताल में चले जाओ, काम बंद कर दो जब तक कि आपकी मांगे पूरी नहीं होती है. तो दैट सत्याग्रह वॉज अगेंस्ट द पुअर वेजेस एंड वर्किंग कंडीशन ऑफ वर्कर्स. अल्टीमेटली द मोस्ट ऑफ द डिमांड्स वर फुलफिल्ड, वर एक्सेप्टेड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट. नाउ द नेक्स्ट मूवमेंट वॉज द रॉलेट सत्याग्रह मूवमेंट. इन 1918 इन ऑर्डर टू सप्रेस द नेशनलिस्ट मूवमेंट इन इंडिया, भारत में क्रांतिकारियों के द्वारा या कांग्रेस के द्वारा स्वाधीनता के लिए जो संग्राम चल रहा था, संघर्ष चल रहा था, उस संघर्ष का दमन करने के लिए, उसको सप्रेस करने के लिए मिस्टर रॉलेट जो एक ब्रिटिश अधिकारी थे उनके लीडरशिप में एक रॉलेट एक्ट बनाया गया. इस रॉलेट एक्ट के तहत एनी इफ द इंडियंस वर फाउंड इन ग्रुप protesting against the British government, they could be arrested and sent to prison directly without any jury, without any criminal proceeding. अगर पुलिस किसी व्यक्ति को पकड़ती है किसी क्राइम में, तो सबसे पहले मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है. मजिस्ट्रेट डिसाइड करता है कि उसे जेल भेजना है या नहीं भेजना. लेकिन रॉलेट एक्ट के तहत ये कर दिया गया कि अगर 5 से अधिक इंडियंस भारतीय अगर किसी भी प्रकार का आंदोलन करते हैं या ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं तो उन्हें अरेस्ट कर सीधे जेल भेज दिया जाए विदाउट एनी ज्यूरी, विदाउट एनी क्रिमिनल प्रोसीडिंग.
महात्मा गांधी प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस हीनस एक्ट, ये इनह्यूमन एक्ट था जिसका महात्मा गांधी ने विरोध किया और इस विरोध के लिए उन्हें अरेस्ट कर लिया गया। इनके महात्मा गांधी को जब अरेस्ट किया गया उनके अरेस्ट के विरोध में पंजाब के दो कांग्रेस लीडर्स डॉक्टर सत्यपाल एंड सैफुद्दीन किचलू इनको भी अरेस्ट किया गया। इन तीनों लीडर्स के विरोध में एक शांतिपूर्वक मीटिंग रखी गई 13 अप्रैल 13 अप्रैल को बैसाखी का दिन होता है, पंजाब में हर्षोल्लास से मनाया जाता है क्योंकि उस दिन गेहूं की फसल कटनी शुरू होती है आरंभ होती है। तो 13 अप्रैल 1919 को एक पीसफुल मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई इन जलियांवाला बाग इन अमृतसर और जनरल डायर जो उस समय के पुलिस अधिकारी थे वो अपनी एक आर्मी ट्रूप लेकर के वहां पहुंचते हैं। एक मेन गेट जो अंदर आने का रास्ता था उसे बंद किया जाता है और चारों तरफ से भीड़ को घेर लिया जाता है और वहां फायरिंग स्टार्ट हो जाती है, गोलियां चलने लगती हैं। इस फायरिंग में करीब 2000 से ज्यादा लोग बुरी तरह घायल हुए, कई लोगों की डेथ भी हो गई। वहां एक कुआं था वो कुआं आज भी वहां पर है जलियांवाला बाग में, अगर आप अमृतसर जाते हैं गोल्डन टेम्पल के ठीक सामने, ये लोगों के लिए वो बुलेट मार्क्स जो थे वो अभी भी मिटाए नहीं गए हैं, वो अभी भी हैं दीवारों में। आप देख सकते हैं किस तरह से लोगों को मारा गया था, उस समय कई लोग कुएं में गिर गए थे जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई थी। तो दैट वॉज इनह्यूमन एक्ट और इसके विरोध में रॉलेक्सन ये जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुई इसके विरोध में महात्मा गांधी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाया। 1920 में उसकी रूपरेखा तैयार की गई कैसे क्या करना है और 9 जनवरी 1921 में उसे आरंभ किया गया असहयोग आंदोलन। महात्मा गांधी ने कहा कि ये ब्रिटिशर्स तब तक भारत से नहीं जाएंगे जब तक हम इनका सहयोग करते रहेंगे, अगर हम इनका सहयोग करना बंद कर दें तो ये भारत छोड़ करके जाने के लिए विवश हो जाएंगे। तो दैट्स व्हाई महात्मा गांधी डिसाइडेड नॉट टू कोऑपरेट विद द ब्रिटिश गवर्नमेंट। उन्होंने उसके लिए कई प्रोग्राम्स बनाए जो कि हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और साथ में खिलाफत आंदोलन भी आरंभ हुआ। खिलाफत आंदोलन जलियांवाला बाग हत्याकांड के समर्थन में और साथ में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो कि 1914 में स्टार्ट हुई उसमें कई भारतीयों ने कांग्रेस ने लीडर्स ने भारत का ये अंग्रेजों का साथ दिया। अंग्रेजों ने कहा था कि जब ये लड़ाई समाप्त होगी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर समाप्त होगी तो भारत को आजाद कर दिया जाएगा। इस आश्वासन में भारतीयों ने उनकी मदद की लेकिन उन्होंने धोखा किया। जब लोगों ने उनसे स्वाधीनता की मांग की तो ये जलियांवाला बाग जैसे हत्याकांड हुई। इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में दो अलग अलग ग्रुप थे, एक्सिस ग्रुप एंड एलाइज ग्रुप जो कि आपने ऑलरेडी क्लास 9 में पढ़ा होगा। तो एलाइज ग्रुप की तरफ से ब्रिटेन फ्रांस और रशिया था और जापान जर्मनी और इटली ये एक्सिस ग्रुप की तरफ से थे। तो उस समय एक और कंट्री था दैट वाज टर्की फ्रॉम द एक्सिस ग्रुप साइड टर्की, एंड टर्की के जो सुल्तान थे ही वाज द मुस्लिम प्रोपेगेंडर, ही वाज अ मुस्लिम रिलीजियस लीडर। मुस्लिम जो भारत में थे उनको अपना नेता मानते थे, अपना धार्मिक गुरु मानते थे और टर्की की जब वो डिफीट किया गया तो सुल्तान को बंदी बना लिया गया और अपने धर्म गुरु को जब अरेस्ट किया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ब्रिटेन के द्वारा तो इसका विरोध भारत में मुस्लिम ग्रुप ने किया। भारत में जो मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी उन्होंने भी ब्रिटिश गवर्नमेंट की आलोचना की, उसका प्रोटेस्ट किया और महात्मा गांधी ने देखा कि दिस इज अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी टू यूनाइट द हिंदू एंड मुस्लिम्स, हिंदू और मुस्लिम्स को एक साथ, क्योंकि दोनों की लड़ाई ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ है तो क्यों ना इसको मिलकर के एक साथ उनके खिलाफ लड़ा जाए। तो इन दिस वे बोथ द नॉन कोऑपरेशन एंड
व्यापक मूवमेंट रन अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट टुगेदर इन 1921। लेकिन बहुत जल्द 1922 में ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट समाप्त हो गया, समाप्त करना पड़ा बिकॉज ऑफ अ वायलेंट इंसिडेंट ऑफ चौरी चौरा इन गोरखपुर यूपी। महात्मा गांधी ने कहा था कि एट एनी कॉस्ट वी आर नॉट सपोज टू यूज वायलेंस ड्यूरिंग द सत्याग्रह मूवमेंट। लेकिन उस मूवमेंट में जो चौरी चौरा में जो सत्याग्रह आंदोलन हुआ उसमें 22 ब्रिटिश पुलिसमैन को एक थाने में बंद करके जला दिया गया। दे वर बर्न टू डेथ इन अ पुलिस स्टेशन। अल्टीमेटली टेकिंग द मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दिस इंसिडेंट महात्मा गांधी विड्रिव द मूवमेंट। उन्होंने इस आंदोलन को समाप्त कर दिया ये कहते हुए कि मोर ट्रेनिंग इज रिक्वायर्ड फॉर द सत्याग्रहीज। हमें सत्याग्रहियों को और ज्यादा ट्रेनिंग के द्वारा की जरूरत है, और ट्रेनिंग देनी है हाउ टू रन द मूवमेंट ऑन द पाथ ऑफ ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस। तो इन दिस वे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट केम टू एन एंड इन 1922। नाउ व्हाट वर द इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट।